And now we're going to discuss today the Miller indices. And I, as I mentioned yesterday, that Miller indices actually represents name of a plane. And we represent this by this symbol. We use this parentheses. And inside, these are the HKLs, which are the indices. And must mention also that HKL are always integer. HKLs are always integer number. So Miller indices simply represent a plane, and we denote by the symbol HKL in this parenthesis, where HKLs are always integer. And now we're going to understand how we can going to give a name to a particular plane. So if there is a plane, so that plane of course going to have some intersection, right? So if I draw a unit cell, and if I draw a plane, maybe for example this one, okay, and I can define the axis, let us x-axis, this is the y-axis, this is z-axis. One kind of plane, or other possibility can be like, means it's not necessary that the plane always going to be inside the unit cell. The plane even can go outside also. For example, maybe I can start from here and I can x-axis, I can end somewhere here. And here maybe z-axis. And this plane may be ending somewhere here, and like this way. So it can be anything like that, okay? So we have to give a name to such planes. And we're going to understand the procedure, how to go into name a particular plane. So you have to write down some steps. So I'm going to tell you the method of writing HKL. So the number one point you can mention. Write intercepts of plane of the plane along the crystallographic axis. Along the crystallographic axis. तो सबसे पहला जो आपका काम है वो है कि आपको प्लेन कहाँ कहाँ पर कट कर रहा है, कहाँ कहाँ इंटरसेप्ट कर रहा है along the crystallographic axis, वो आपको लिखना है. तो यहाँ पर देखो मैंने स्पेसिफिकली वर्ड यूज किया है crystallographic axis, not the normal x y z axis. इसलिए यूज किया है क्योंकि कुछ क्रिस्टल्स के अंदर, जैसे कि क्यूबिक क्रिस्टल जितने भी होंगे, क्यूबिक क्रिस्टल कह सकते हो या ऑर्थोरम्बिक क्रिस्टल कह सकते हो, तो उन सभी क्रिस्टल के अंदर जो क्रिस्टलाइन एक्सिस हैं, दे आर कोइंसाइड विद द एक्स वाई एंड जेड एक्सिस. जैसे ये जो क्रिस्टल है इसमें देखो एक्सिस कौन कौन सी है क्रिस्टल की, ये वाली है, ये के वाली एक्सिस है, ये के वाली, और ये जो एक्सिस है एक्स वाई और जेड से कोइंसाइड कर रही है. बट वी विल ऑल्सो सी दैट देर आर मेनी क्रिस्टल्स लाइक हेक्सागन, ओके, देन लाइक ट्राइगोनल, ओके, देन लाइक मोनोक्लिनिक, ट्राइक्लिनिक. उनमें क्या होता है, जो क्रिस्टल यूनिट सेल की जो एक्सेस होती हैं, तीन जो डायमेंशंस होती हैं, वो एक्स वाई जेड से मैच नहीं करती हैं.
इसीलिए मैं यहाँ पर जो वर्ड यूज कर रहा हूँ वो यूज कर रहा हूँ क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस, यानी को आपको ये पता करना है कि जो प्लेन है वो क्रिस्टल का यूनिट सेल है, उसकी जो एक्सिस है वहां पर कहाँ कहाँ पर कट कर रहा है। ये समझ में आ रहा पॉइंट सभी को? यस सर, यस सर। सो अभी तो हम यूनिट सेल लेके चल रहे हैं क्यूबिक टाइप का, तो यहाँ पर लेट्स एग्जांपल लेके चलते हैं हम लोग, ये भी लिखते रहना आप, एग्जांपल ले लेते हैं। लेट्स अ प्लेन going to make intercept of x equal to any x axis along, let's say it is intersecting along at 3a, y per let us say is intersecting at let us say 2b, and z per let us say intersecting at 1c. ऐसी कुछ कंडीशन ले लेते हैं जहां पर a b c जो है दे आर द डायमेंशन, लेट अस से जैसे यहां पर डायमेंशन की बात करेंगे, so this a is nothing but representing this dimension, b is this dimension, the c is this dimension. So a b c length along x y z axis in this case of course yes, but this a b c are called as the lattice parameters. Aur sir iska distance ye jo a b c value hai ye origin se measure kari jayegi? Of course, but simply जो है simple language में बोलूँ तो ये side हैं, unit cell की sides हैं, ठीक है? और अगर sides जो हैं अगर coincide करती हैं along the x axis, y axis, z axis, तो आप बोल सकते हो कि हाँ ये जो है x के along है, b y के along है, c z के along है, but जैसे बताया मैंने जरूरी नहीं है, ठीक है? जरूरी नहीं है कि जो crystal है उसकी axis जो है वो हमेशा ही lie करे। जैसे example लेता हूँ मैं, इमेजिन करो कि इस तरह का क्रिस्टल लेते हैं कोई, ये यूनिट सेल है। ऑफ कोर्स जैसे मान लो कि ये तो बन जाएगा एक्स एक्सिस हमारा, मे बी आई कैन यूज डिफरेंट कलर जस्ट टू शो दैट कि एक्स और वाई मैच नहीं करते हैं। यहां पर देखो एक्स तो ये वाला हो गया लेकिन वाई ये वाला कलर हो जाएगा डायमेंशन, और उस केस में जो जेड है ये वाला होगा। तो यू कैन सी कि जो डायमेंशंस हैं क्रिस्टल की सिर्फ एक डायमेंशन ही मैच कर रही है एक्स एक्सिस का लॉन्ग, बाकी दो डायमेंशन मैच नहीं कर रही हैं। जैसे कि ये डायमेंशन जो है ये एक्स के लॉन्ग है मान लेते हैं, लेकिन जो वाई ये जो दूसरी डायमेंशन है ये तो एक्स के लॉन्ग नहीं है, वाई के लॉन्ग नहीं है, ना ही ये जेड के लॉन्ग है। और यहां पर आई विल से this dimension here, this dimension is a, this dimension I will call a, this dimension I will call b, okay, and this dimension I will call c. So a b c jo hai they are simply representing the lattice parameters. To kai mention kar lena yahan par ki this a b and c they are known as the lattice parameters. Simply they are representing the dimension of the unit cell. तो सबसे पहला टास्क क्या है कि आपको पता करना है, मान लो कोई प्लेन ले लिया तो इसका मतलब प्लेन जो है वो कहां कट कर रहा है अलोंग द एक्स एक्सिस 3a पर, राइट? यानी कि एक्स एक्सिस अगर है तो 3 स्टेप आगे जाकर कहीं पर, जैसे मान लो 1 स्टेप है, 2 स्टेप है, 3 स्टेप कहीं पर जाकर कट कर रहा है। वाई पर दो जगह पर, दो 2b पर कट कर रहा है, यानी कि ये b डिस्टेंस है तो इसका डबल कहीं पर कट कर रहा होगा, और जेड पे 1c है तो यहां पर कहीं कट कर रहा होगा। फाइन, क्लियर दिस पार्ट? ओके, तो ये पहला स्टेप हो गया। जब भी प्लेन दिया जाएगा सबसे पहले आपको देखना है कि प्लेन जो है वो क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस पर कहां कहां कट कर रहा है, ये लिख लिया। सेकंड स्टेप, राइट डाउन, डिवाइड दीज इंटरसेप्ट बाय देयर respective lattice parameter.
तो क्या करोगे आप, 3a डिवाइड बाई, बताओ क्या होगा, एग्जैक्टली 2b डिवाइड बाई b एंड 1c डिवाइड बाई c एंड दिस बिकम्स 3, 2 एंड 1. तो इस तरीके से क्या करोगे, यू कैन क्रिएट अ डायमेंशन लेस पैरामीटर्स, क्योंकि यहां पर तो डायमेंशन के साथ हैं, ये के डायमेंशन हैं, लेकिन यहां पर डायमेंशन नहीं है, ये जस्ट नंबर हैं. तो दिस इस स्टेप में यू गोइंग टू नाउ कन्वर्ट दिस इंटरसेप्ट इनटू अ डायमेंशनलेस पैरामीटर्स, डायमेंशनलेस नंबर्स. तो ये पहला स्टेप, दूसरा स्टेप हो गया. देन राइट डाउन थर्ड स्टेप. सो थर्ड स्टेप टेक रेसिप्रोकल, मुझे रेसिप्रोकल लिखना था, टेक रेसिप्रोकल. Take reciprocal of these numbers. तो उससे हमारे पास नंबर आ जाएंगे लाइक 1/3, 1/2 एंड 1. एंड देन द लास्ट स्टेप, मेक देम इंटीजर. तो इंटीजर कैसे बनाओगे, एलसीएम से मल्टीप्लाई कर दो, 6 से मल्टीप्लाई कर दो यहां पर. तो ये क्या बन जाएगा, 6 × 1/3, 1/2 एंड 1 एंड दिस इंप्लाइज दैट यू गोइंग टू हैव 2 देन 3 एंड देन 6. और लास्ट स्टेप में जो मिलर इंडिसेस है दैट नथिंग बट एक्चुअली दिस 2, 3 एंड 6 विदाउट कॉमा, बिना कॉमा का इस ब्रैकेट के अंदर. सो दीज आर द, दिस इज द मिलर इंडिसेस ऑफ दिस प्लेन. तो अब कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं. ये आपको ना, ये जो स्टेप्स हैं ये आपको याद रखने हैं. सो राइट डाउन फर्स्ट क्वेश्चन. अ प्लेन makes intercept of 3 angstrom, 5 angstrom, and 4 angstrom along the crystallographic axis. Crystallographic axis of orthorhombic crystal whose lattice parameter are in the ratio of 3, 2 and 1. Find the Miller indices of this plane. Okay, so let's ऑल्सो सॉल्व, क्विकली सॉल्व कर लेते हैं. देखो फर्स्ट स्टेप में क्या करना है आपको, लिखना है इंटरसेप्ट. तो यहाँ पर एक्स कितना है बताओ जरा, 3 एंगस्ट्रॉन. और वाई कितना है, 5 एंगस्ट्रॉन. और जेड कितना है, 4 एंगस्ट्रॉन. ये फर्स्ट स्टेप लिख लिया. अब दूसरे स्टेप में क्या करना है आपको, इन इंटरसेप्ट को डिवाइड करना है लैटिस पैरामीटर से. बट यहाँ पर देखो लैटिस पैरामीटर ऐसे गिवन नहीं है, उनका रेशियो गिवन है. और वो कितना है, 3, 2 एंड 1. ना अगर रेशो गिवन है तो ऑफ कोर्स आई कैन ना एज्यूम सम वैल्यूज, इज नो हार्म. अगर मैं कहता हूँ कि ए जो है 3 एंगस्ट्रॉन के बराबर है और बी जो है वो 2 एंगस्ट्रॉन के बराबर होगा और सी जो है 1 एंगस्ट्रॉन होगा, ये भी ले सकते हो नो डाउट.
बट इसके अलावा यू कैन टेक अदर वैल्यूज आल्सो, लेट अस यू टेक 6 एंगस्ट्रॉम, तो ये कितना जाएगा 4 एंगस्ट्रॉम, ये क्या बन जाएगा फिर 2 एंगस्ट्रॉम। तो इस मल्टीपल में कोई भी नंबर ले लो, सबसे आंसर सेम ही आएगा। यू कैन टेक लाइक 9 एंगस्ट्रॉम, यू कैन टेक हियर 6 एंगस्ट्रॉम और मे बी हियर 3 एंगस्ट्रॉम। तो कोई भी वैल्यू ज़ूम कर लो, मैटर नहीं करता, हर एक से आंसर सेम ही आएगा। तो हम ले लेते हैं, पहला नंबर ले लेते हैं पहले, ये वाले। तो यहां पर आ जाएगा हमारे पास 3 एंगस्ट्रॉम डिवाइड बाई ए, ये किसके बराबर है 3 एंगस्ट्रॉम। देन 5 एंगस्ट्रॉम डिवाइड बाई कितना जाएगा 2 एंगस्ट्रॉम। देन 4 एंगस्ट्रॉम डिवाइड बाई 1 एंगस्ट्रॉम। आई होप ये क्लियर हो रहा सभी को कंसेप्ट। तो यहां से ये नंबर आ जाएगा 1, देन 5 बाई 2, देन 4। बड़ी थर्ड स्टेप सर रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल तो क्या बन जाएगा 1 2 बाई 5 एंड 1 बाई 4। एंड आप क्या करोगे इसे 20 एलसीएम से मल्टीप्लाई कर दो, सो 20 टाइम 1 2 बाई 5 एंड 1 बाई 4। सो दिस नंबर देन बिकम्स व्हाट 20 देन 8 and 5। तो फोर्थ स्टेप में आप ऐसे लिखो कि मिलर इंडेसेस ऑफ दिस प्लेन, तो ये इसका मतलब ये आपके पास ये आंसर आ जाएगा 20, 8, 5, ठीक है, ये इसका बन जाएगा मिलर इंडेसेस। सिंपल है, एक और क्वेश्चन करें। यस सर। ओके तो एक और क्वेश्चन लिखो फिर, क्वेश्चन नंबर 2। देखो मिरर पूरी क्रिस्टलोग्राफी में हमें बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे, तो डाल लो कि हम क्लास में बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व करेंगे पर डे। सो क्वेश्चन नंबर 2 अगेन लिखो, अ प्लेन इंटरसेप्ट ऑफ लेट अस से 2 एंगस्ट्रॉम, then 4 angstrom and then 3 angstrom along the crystallographic axis of a tetragonal crystal. Lattice parameter R, let us say B and C का रेशो गिवन है 1 and 1.5. Find the Miller indices. So इसका जो solution होगा, first step x बताओ कितना x equal to 2 angstrom, y कितना है 4 एंगस्ट्रॉम और जेड कितना है 3 एंगस्ट्रॉम। अब सेकंड स्टेप में आपको डिवाइड करना है एबीसी से, लेकिन देखो टेट्रागोनल क्रिस्टल जो होता है याद है मैंने आप लोगों को इसे लिखवाया था उस दिन, ना बोला था कि होमवर्क करके आना है, क्या कंडीशन होती है एबीसी की, एग्जैक्टली। तो यहां पर बी और सी का रेशो गिवन है, तो बी एंड सी का रेशो जो है वो कितना है 1 into 1.5। तो डेफिनेटली आई कैन अज्यूम बी इक्वल टू 1 एंड सी इक्वल टू 1.5, बट ये जो बी के बराबर भी है एंड 1.5 नथिंग बट 3/2 आल्सो, तो आई कैन टेक दिस आइज़ द 1 एंगस्ट्रॉम एंड दिस आइज़ जाएगा 3/2 एंगस्ट्रॉम। तो वो डिवाइड कर दो आप यहां पर,
So 2 angstrom divided by 1 angstrom, then 4 angstrom divided by kitna jayega 1 angstrom, and 3 angstrom divided by 3 by 2 angstrom. So this will give us 2, then 4, and then 2, am I right? Yes. And third number is simple, take reciprocal, that become 1 by 2, then 1 by 4, and then 1 by 2. And fourth step mein, you have to make a LCM, right? So 4 se multiply kar do. So 1 by 2, 1 by 4, 1 by 2. So this becomes what? 2, 1, and 2. So hum kya likhenge? Miller indices. Nothing but equal to 2, 1. I hope this thing are clear to all of you then. Yes, sir. Yes, sir. Okay, very good then. Let's move to the next step. Now, अगर ध्यान दो तो ये सारे जो क्वेश्चन लिखा है मैंने, इसमें जो प्लेन है कुछ इस तरह का है. ये क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस हैं. और इन सभी के अंदर ये मान लो अगर एक्स एक्सिस है, ये अगर वाई एक्सिस है, ये अगर जेड एक्सिस है, तो नो डाउट जो प्लेन है कुछ इस तरह का दिख रहा है आपके पास. यानी कि ये प्लेन जो है जब एक्स को कट कर रहा है तो वाई कितना है, जीरो है, जेड भी जीरो है. जब वाई कट करेगा तो एक्स जेड जीरो है, यहां पर जब जेड को कट करेगा तो एक्स वाई जीरो है. नाउ माय क्वेश्चन इज दैट हाउ यू गोइंग टू फाइंड इफ प्लेन इज ऑफ दिस नेचर. मान लो कि अगर ऐसा कोई प्लेन है जो स्टार्ट यहां से होता है, कुछ इस तरह का हो, यानी कि देखो ये जो प्लेन था यहां पर तो क्या इंटरसेप्ट थे, वन, और आई कैन से हियर अगर ऐसा लिख सकते हैं ए जीरो जीरो, हम राइट, और यहां क्या था जीरो बी जीरो, और यहां क्या था जीरो जीरो सी. लेकिन जो ये वाला प्लेन है, अब इसके लिए देखोगे तो ये जो पॉइंट है इसके क्या बन जाएंगे ना कोऑर्डिनेट्स, ए बाई टू जीरो एंड सी बाई टू. जो ये वाला पॉइंट है ये बन जाएगा कौन सा प्लेन है ये, वेट वेट मैंने थोड़ा सा इसको हटा देता हूं, दूसरे इस प्लेन पे ले लेते हैं. लेट्स टेक ऑन दिस प्लेन, ये बैक प्लेन है. तो ये जो पॉइंट होगा अब हमारे पास, क्योंकि बैक प्लेन है, बैक प्लेन कौन सा है, एक्स वाई प्लेन. तो ये पॉइंट बन जाएगा ए बाई टू देन बी बाई टू एंड देन जीरो. और जो ये वाला प्लेन होगा दैट इज द प्लेन कॉल्ड वाई जेड, दिस बिकम जीरो बी बाई टू एंड सी बाई टू. तो देखो अगर आपके पास ऐसा प्लेन है कोई जहां पर कि वर्टिसेस जो हैं वो बड़े सिंपल से हैं, लाइक ए जीरो जीरो देन जीरो बी जीरो देन जीरो जीरो सी, फिर तो आप ये जो मैंने रूल बता रखा लगा सकते हो ना, क्योंकि यहां पर डायरेक्टली आप लिख सकते हो ना कि एक्स कितना है, ए के बराबर है, और वाई कितना है, बी के बराबर है, जेड कितना है, सी के बराबर है. लेकिन अगर प्लेन ऐसा है कोई जो जैसे बनाया मैंने यहां पर, कुछ इस तरह का प्लेन अगर है जहां पर कि जो पॉइंट्स हैं कुछ इस तरह के हैं, ए बाई टू बी बाई टू एंड जीरो, देन ए बाई टू जीरो एंड सी बाई टू, और यहां पर है आपके पास जीरो बी बाई टू एंड
सी बाई टू। तो फिर अगर मैं आपसे पूछूं कि ये प्लेन एक्स पर कहां कट कर रहा है तो क्या लिखोगे? यू कांट राइट ना। तो जो हमारा स्टेप नंबर वन है, जो हमने जो मेथड फॉलो किया है, वो तभी आप लिख सकते हो अगर प्लेन जो है दे आर इंटरसेक्टिंग डायरेक्टली अलोंग द क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस। If the planes are or plane is not intersecting the crystallographic axis directly, then you can't apply this method, जो मैंने डिस्कस किया है अभी। Then the next question arises, then how to find the Miller indices of such planes? पहले प्रॉब्लम क्लियर है ना सभी को, ये क्या बता रहा हूं जो मैं? Yes, sir. तो अब इस तरह के प्लेन्स के लिए हम कैसे पता करेंगे वो हम देखते हैं अभी। तो आई कैन राइट डाउन अ जनरल प्लेन। सो इमेजिन देयर इज अ जनरल प्लेन हियर। एंड दिस प्लेन हैज इंटरसेप्ट लेट अस से X1, Y1 and then Z1, और यहां पर लेट अस से इट हैज X2, Y2 and Z2, और इस पॉइंट पर है X3, Y3 and Z3। सो आई एम जस्ट टेकिंग जनरल प्लेन हियर। तो क्या करोगे इन द फर्स्ट स्टेप, यहां पर इस तरह का प्लेन का जो मेथड है वो आप लिख लो। राइट द प्लेन इक्वेशन। स्केलर फॉर्म, प्लेन की जो स्केलर फॉर्म है वो लिखनी है आपको। तो मान लो इस प्लेन की इक्वेशन फाई है, प्लेन इक्वेशन, तो कैसे लिखोगे? एग्जैक्टली डिटरमिनेंट। देखो इसमें क्या करना होता है, एक शॉर्टकट बताता हूं मैं कि अभी किसी ने बोला भी था बीच में। तो इसमें क्या करना है, यू कैन एक्चुअली फाइंड द डिटरमिनेंट of this matrix. There you can write x, the first element will be x minus x1, then second element would be y minus y1 and z minus z1, then yahan pe ban jayega x2 minus x1 and y2 minus y1 and z2 minus z1. Here will be x3 minus x1, y3 minus y1 and z3 minus z1. And you can, this is determinant jo banega iska, and nothing but the phi equation, and this you can make it equal to zero. Okay, so simple thumb rule hai, aap just you can solve this matrix and you will end up with this equation. Kyunki x1 x2 to constant hai, so this is going to give some, let us say, now all x1 x2 combine give a, so ax plus by plus c z plus d, and that will be equal to zero. So this is the plane equation. To pehla step aapke waise hi hona chahiye, always write down the plane equation. Then second step likh lo aap, सेकेंड स्टेप में क्या करोगे कि ये जो कॉफिशियंट्स हैं एक्स वाई जेड के, नाउ दिस कॉफिशियंट्स कैन बी इंटीजर एंड कैन बी नॉन इंटीजर आल्सो। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, मेक कॉफिशियंट्स ए बी एंड सी
इंटीजर. तो इंटीजर फॉर्म में लेके आना आपको. तो अगेन यू कैन टेक एलसीएम और एलसीएम ओनली फॉर द एबीसी, ओके, एंड यू कैन मेक इट इंटीजर एंड देन यू गोइंग टू एंड अप विद अनदर इक्वेशन. तो जो नेक्स्ट इक्वेशन बनेगी यहां पर अब ये कोफिशिएंट इंटीजर हो जाएंगे. जैसे इंटीजर होगा तो यू कैन जस्ट राइट एच एक्स के वाई एल जेड प्लस स्मॉल डी इक्वल टू जीरो. एंड इन थर्ड स्टेप जो मिडल इंडेसिस होगा वो कुछ नहीं है, इट इज सिंपली एच के एल की जो वैल्यू यहां पर है वही है. तो इस तरह के प्लेयर के लिए आपको ये टेक्निक फॉलो करनी पड़ेगी. ना अब नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन राइज कर रहा होगा कि यही क्यों नहीं हमेशा फॉलो करते हैं इस टेक्निक को ही, ना ये तो हर जगह एप्लीकेबल है. तो पहला क्यों फॉलो करते हैं, देखो इस टेक्निक में एक प्रॉब्लम है. प्रॉब्लम क्या है कि जो ड्रॉबैक है इस टेक्निक का, इमेजिन करो आपके पास इक्वेशन आती है कोई फाइ इक्वल टू माइनस टू एक्स प्लस थ्री वाई प्लस थ्री फोर जेड इक्वल टू टेन लेट अस से. तो क्या होगा मिलर इंडेसिस, टू बार माइनस को हमेशा बार लिखेंगे, टू बार थ्री एंड फोर. बट सी यहां पर जीरो है ना, दिस इज इक्वल टू जीरो ये क्वांटिटी. तो इस इक्वेशन को ऐसा भी लिख सकते हो आप 2x माइनस 3y माइनस 4z माइनस 10 इक्वल टू जीरो. अगर ऐसे लिखोगे तो मिरर इंडेसेस क्या बन जाएंगे, 2 3 बार एंड 4 बार. तो यहां ये प्रॉब्लम है. प्रॉब्लम यहां पर है कि यू कांट डिस्टिंग्विश ना बिटवीन दिस टू नंबर्स. एक प्लेन जो है अगर इस मेथड से निकालोगे तो हर एक प्लेन के दो दो नाम आएंगे. दिस मेथड इज अनेबल टू डिस्टिंग्विश बिटवीन दिस टू प्लेन्स. तो हर एक प्लेन के दो दो नाम आएंगे इस तरीके से. आई होप ये भी क्लियर होगा कंसेप्ट. यस सर. यस सर. ओके तो एक क्वेश्चन लिख लो फिर. I can give homework. Sir. Yes. Sir, जब a by two, c by two इस टाइप का होता है, तो तब भी हम नहीं बता सकते हैं ना कि माइनस किस पे लग रहा है. नहीं. मगर ये मेथड तो यूज करता है ना सर. हाँ ये मेथड यूज करते हैं, लेकिन इस मेथड में फिर आपको ये हमेशा प्रॉब्लम रहेगी कि यहाँ पर दो दो नियम आएंगे. तो एग्जाम में जैसे मान लो अभी प्रॉब्लम दे रहा हूँ, लिखो आप यहाँ क्लियर हो जाएगा कि अगर मान लो कि अगर मैं आपको प्लेन देता हूँ कोई, दिस प्लेन एंड दिस प्लेन के जो इंटरसेप्ट्स हैं दैट आई कैन आल्सो मेंशन. सो लेट अस से हियर इज द 1/2 जीरो एंड 1 और यहाँ पर है 0 1/2 1 और यहां पर है 1/2 1/2 एंड 0. सो क्वेश्चन इज दैट फाइंड द मिलर इंडेसिस ऑफ दिस प्लेन एंड दिस इज योर होमवर्क. ओके ये घर से करके लेके आना. ऑफ कोर्स आपको यही मेथड यूज करना पड़ेगा एंड यू विल सी दैट यू विल गोइंग टू हैव टू नाउ प्लेन इक्वेशंस. आपके पास हमेशा दो प्लेन इक्वेशन आएंगे. वेल एनी डाउट यहां तक सर? इस वाले प्लेन में x1 x2 x3 कोई सा भी हो सकता है ना? हां कोई भी चूज कर लो, मैटर नहीं करता है. ओके तो ये दो हमने मेथड डिस्कस. तीसरा मेथड आते हैं हम लोग. अब क्या है कि थर्ड में हम देखेंगे हाउ टू फाइंड
इंटरसेप्ट फ्रॉम मिलर इंडिसेस. How to find intercept from Miller indices? अभी हमने क्या सीखा था? How to find Miller indices from the intercept? अब हम सीखेंगे यहाँ पर how to find the intercept from the Miller indices. Reverse करना है. तो इसके लिए ना I can give you a very simple formula that the intercept along the x-axis and y-axis and z-axis. You can find out by this formula. This is going to be equal to A by H, B by K, and C by L. तो X, Y, Z जो हैं, वो क्या हैं? Intercept हैं along the X, Y, Z axis. और A, B, C जो हैं, वो है आपके पास lattice parameters. और H, K, L जो है, वो है Miller indices. जैसे बताओ मेरे को जो पहला क्वेश्चन लिखवाया था मैंने ऑर्थोरम्बिक का, जरा बताओ उसका क्या था मिलर इंडिसेस. 28 and 5. और उसका हमने ईबीसी भी लिखा था, ये कितना था? 3, 2, 1. 3 एंगस्ट्रॉन, बी जो है 2 एंगस्ट्रॉन and C is equal to 1 angstrom. तो अगर आपके पास ये पैरामीटर गिवन है मिलर इंडिसेस एंड एबीसी, तो यू कैन फाइंड द एक्स वाई जेड. तो यू कैन सी कि यहां पर जो एक्स वाई एंड जेड कितना बन जाएगा, ए कितना है 3 angstrom डिवाइड बाई कितना जाएगा 20, am right? रेशियो. बी कितना है 2 angstrom डिवाइड बाई 8. Then C कितना है 1 angstrom divide by how much 5. और बताना मेरे को क्या था इंटरसेप्ट x equal to 3, 5, and 4. तो देखो यहां पर जो आंसर मिलेगा वो मिलेगा आपको इन द टर्म ऑफ ओनली रेशियो. ओके, रेशियो से आप निकाल सकते हो. यू कैन सिंपली फाइंड द एलसीएम कितना आएगा. तो एलसीएम से निकाल सकते हो. तो एक तो वो तरीका है, एलसीएम से निकाल कर मल्टीप्लाई कर दो एलसीएम को. ओके, वहां से निकल जाएगा. दूसरा तरीका, दूसरा क्या होता है कि इन क्वेश्चंस के अंदर दे मे गिव ना, दे विल से कि फाइंड द एक्स वाई. तो ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है. एक तो ये क्वेश्चन बन सकता है सिंपली, और दूसरा क्वेश्चन बन सकता है इसका सब पार्ट फाइंड एक्स एंड वाई इफ जेड इक्वल टू 4. यही था ना 3, 5, 4 था क्या पहले क्वेश्चन का? यस सर. यस सर. तो अगर फाइंड द एक्स एंड वाई इफ जेड इक्वल टू 4 एंगस्ट्रॉम, तो उसमें क्या करोगे फिर? क्योंकि जेड गिवन है तो यू कैन टेक वाई एंड जेड दिस रेशियो. ओके, तो क्या बन जाएगा वो? वाई कितना बन गया आपके पास 1/4, एम राइट, एंड 1/5. और जेड गिवन है तो इसको ऐसे लिख लो आप, दिस इज इक्वल टू वाई अपॉन जेड, नथिंग बट वाई कितना है, वाई इज गिवन डिवाइड बाई 4. दिस इक्वेशन बिकम सिंपली 1/4, 1/5 इक्वल टू वाई अपॉन 4. तो क्या मिल जाएगा? वाई इक्वल टू 4 एंगस्ट्रॉम. तो एक एक ये भी तरीका है कि, और ज्यादा दूसरा तरीका क्या है, जो टेक एलसीएम, एलसीएम कितना जाएगा 20. ये भी तरीका है, एलसीएम से मल्टीप्लाई करो तभी आपको मिल जाएंगे. बट एलसीएम वाले में आपके पास बहुत सारी वैल्यू आ सकती हैं, ठीक है,
ए बी एक वैल्यू है, ए बी वैल्यू, ए बी वैल्यू है, तो इसमें व्हाट यू गोइंग टू गेट, यू कैन गेट मेनी एक्स वाई जेड, बट ऑफ कोर्स एग्जाम में तो आपके पास ए बी सी डी चार ऑप्शन दिए होंगे, तो एक ऑप्शन मैच करेगा तो काम चल जाएगा उससे भी, और या फिर अगर बहुत प्रिसिशन पूछ रहा है वो, तो वो हमेशा आपको एक वैल्यू देकर चलेगा जेड की और बाकी पूछेगा फिर वो। यस, यहाँ पर वाई जो है दैट विल बी अ फाइव एंगस्ट्रॉम। तो इस तरीके से रिवर्स वे में जाकर भी आप सॉल्व कर सकते हो। तो आई विल अगेन स्टॉप हियर, कल फिर हम इसको कंटिन्यू करेंगे मिलर इंडिसेस पार्ट को।